कहता हाँ हम जाके बिल जमा करो और लड़कन को 1000 लड़कन को दे दो बिल ओ फीस बिल आज 11-12 भरेगी। मैं लेट पेमेंट का 5 दिया कल समूह के फोन कर आए रहा था फिर फोन कर रहा था दुकान बंद चला गया। हाँ ठीक है हम देखा कहानी दिया नहीं बेरिंग में अब का हो गया जय मोहम्मद इसके लिए 12 बजे 11 बजे बंद चल भाई रहा कब कौन काम बता हाँ कहाँ काम जाएंगे बासन चौराहा पे दवाई ले